Good morning, my dear students. How are you all? Open your science book and open chapter number 6. Solid, liquids and gases. Solids means tubes, liquids tara, and gases what we like. Okay. Let's start. There are many things around us. All these things occupy space, possess mass and are made up of matter. बहुत तरह की चीजें हमारे चारों तरफ, ये सब चीजें क्या करती हैं? स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं, मतलब जगह घेरती हैं. प्रोजेस मास, और उनमें वेट होता है. एंड आर मेड अप ऑफ मैटर, और किसी भी पदार्थ की बनी होती है, लोहे की, लकड़ी की, किसी भी चीज की बनी होती है. मैटर इंक्लूड्स ऑल सब्सटेंसेस आइटम्स एंड ऑब्जेक्ट्स वेदर सॉलिड लिक्विड और गैस. जो मैटर होते हैं उसमें सब सब्सटेंसेस आ जाते हैं, सारे आइटम आ जाते हैं, सारे ऑब्जेक्ट, चाहे वो लिक्विड हो, सॉलिड हो या गैस हो. सम मैटर लाइक अ ट्री और बेंच इज विजिबल. कुछ पदार्थ कैसे होते हैं? विजिबल होते हैं, दिखाई दे सकते हैं, जैसे कि ट्री है, बेंच है. वाइल सम मैटर लाइक एयर और बैक्टीरिया इज इनविजिबल. और कुछ मैटर होते हैं जैसे हवा है, बैक्टीरिया जीवाणु है, वो इनविजिबल होते हैं, हमें दिखाई नहीं देते कि हमारे हैंड पे है, किसी भी चीज जगह पर, वो हमें दिखाई नहीं देते. The pictures given below shows different types of visible and invisible matter. See the picture and answer the following question. नीचे pictures दी गई हैं जो अलग अलग तरह के, कुछ visible हैं, कुछ invisible हैं. So see the picture and answer the following question. देखिए pictures को और answer दीजिए. Here is the picture. Okay, you have to give the answer from here. Do you think trees in the park occupy space? क्या आपको लगता है trees जगह घेरते हैं? Yes or no? You have to give the answer here. Can you name some invisible matter in the picture? जो invisible matter है picture में, उनके name बता सकते हैं आप? वो यहाँ पे लिखने हैं. Invisible मतलब जो दिखाई नहीं देता. Can you see all the things floating on water? क्या आपको सारी चीजें दिख रही हैं बहती हुई पानी में? Do you think invisible matter also occupies space? क्या तुम्हें लगता है जो invisible matter है, जो ना दिखाई देने वाली चीजें हैं, वो भी जगह घेरती है? You have to give these answers by yourself by seeing this picture. Okay. Now states of matter. Matter की कितनी अवस्थाएं होती है, कितनी स्टेट होती है? Matter is found in three states. Three states होती हैं. There are three states of matter: solid, liquid, and gas. These states have different properties. इनकी सबके अलग अलग qualities होती हैं. We will discuss one by one all the qualities of solid, liquid and gas. Let's discuss the properties of all these states one by one. हम one by one पढ़ेंगे तभी हमें difference पता चलेगा. Properties of solid. अब solid जैसे पत्थर है, ये solid है ना, कठोर, बह नहीं सकता ही, है ना, ना ही उड़ सकता है. Solid has definite shape and geometry. इसकी definite shape होती है और geometry means इसका आकार भी definite होता है, इसको हम change नहीं कर सकते. They occupy space and have mass. ये जगह घेरती है और उनमें वेट होता है. स्टोन, आइस, ग्रेट मेड ऑफ आयरन आर सम एग्जाम्पल ऑफ सॉलिड. बर्फ है, गेट है, लोहे का बना हुआ है, एंड आइस है. ये सब क्या करते हैं? ये स्टोन है, ये आइस है. इन्होंने गलत लिख दिया, इधर आइस लिख दिया और इधर स्टोन. स्टोन, देन दिस वन इज आइस. ओके, ये सब सॉलिड है. All of these have a definite shape that can be changed only by breaking or melting these solids. इनकी definite shape है, इनको सिर्फ change किया जा सकता है melt करके, पिघला कर या फिर तोड़कर. पत्थर को भी तोड़ सकते हैं, बर्फ को भी तोड़ सकते हैं, और लोहे को, गेट को भी हम तोड़ सकते हैं. तो हम इनको change कर सकते हैं, तोड़कर ही कर सकते हैं. Solid ही change हो सकता है, liquid में भी और gas में भी. A definite shape and size can also be observed in small solid like crystals of sugar and salt. और definite shape और size भी होते हैं, किसमें हम छोटे छोटे solid भी देख सकते हैं, जैसे sugar के दाने हैं, नमक के दाने हैं, yeah? इनके दाने को देख सकते हैं, ये भी तो solid हैं, जो melt करके change हो सकते हैं. Now turn the page. Activity. Take a small amount of table salt, sugar, copper sulfate and
potash alum. You have to take 1 tablespoon salt, sugar, copper sulfate and potash alum. Try to observe the shapes of their crystals. ये छोटे छोटे crystals होते हैं, small solid है ना, तो उनको देखकर आपको ये table fill करनी है. जैसे salt है, solid है, color का क्या है इसका, इसकी crystal का shape क्या है, पहले crystal का shape, second crystal का shape, पहले दाने का shape, second दाने का shape, वो आपको यहाँ पर fill करना है. Okay? This is also your homework. You can do it in your holidays. Okay? Solid has definite volume. इसका वॉल्यूम भी डेफिनेट होता है, ठीक है. द पार्टिकल्स ऑफ सॉलिड्स आर टाइटली बाउंड टू ईच अदर एंड दैट इज व्हाई सॉलिड डू नॉट फ्लो. इसके जो पार्टिकल होते हैं तो वो एक दूसरे से टाइटली बंधे होते हैं और इसलिए सॉलिड क्या होता है, बहता नहीं है क्योंकि वो एक जगह इकट्ठे हुए रहते हैं तो वो बहेगा नहीं, ठीक है. द पार्टिकल्स ऑफ सॉलिड्स हैव अ स्मॉल स्पेस बिटवीन दैम. अब पार्टिकल जो सॉलिड्स के पार्टिकल होते हैं, कण होते हैं, तो वो उनके बीच में इसलिए कम जंग होती है क्योंकि वे एक दूसरे से चिपके हुए होते हैं. प्रॉपर्टीज ऑफ लिक्विड्स, अब ये तो हो गई प्रॉपर्टी सॉलिड की और अब ये लिक्विड. लिक्विड्स हैव अ डेफिनेट वॉल्यूम बट डू नॉट हैव अ डेफिनेट शेप. इसकी वॉल्यूम तो डेफिनेट होती है लेकिन शेप नहीं होती, जिसमें डालेंगे वैसा हो जाता है. They occupy space and have mass. ये जगह घेरते हैं और इनमें भी वेट होता है. They can take shape of the container in which they are kept. ये उसी कंटेनर की शेप लेते हैं जिसमें हम इनको रख देते हैं. A liquid boils when it is heated and disappear after some time. अगर लिक्विड हम बॉयल करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये गर्म होगा और फिर गायब हो जाएगा, उड़ जाएगा, भाप बन के उड़ जाता है ना. अब देखा होगा आपने जब बारिश पड़ती है तो रोड पर पानी इकट्ठा हो जाता है और कुछ टाइम बाद वो सूरज की सनलाइट से क्या हो जाता है, हीट होता है, गर्म होता है और इनविजिबल हो जाता है, उड़ जाता है. नाउ यू हैव टू डू दिस एक्टिविटी टू शो दैट लिक्विड्स डू नॉट हैव फिक्स शेप. आपको ये एक्टिविटी करनी है देखने के लिए कि सॉलिड में कोई फिक्स शेप नहीं होती, लिक्विड में कोई फिक्स शेप नहीं होती. टेक वन ग्लास एंड फिल इट कम्प्लीटली विद वॉटर. एक ग्लास लीजिए उसको पूरी तरह से पानी से भर दीजिए. नाउ टेक अ कप, अ बॉटल, अ टेस्ट ट्यूब, अ बीकर, सम अदर ग्लासेस ऑफ डिफरेंट साइजेस. कप लीजिए, बॉटल लीजिए, टेस्ट ट्यूब, बीकर और अलग अलग तरह के ग्लासेस लीजिए. पोर वॉटर फ्रॉम द ग्लास इन टू डिफरेंट कंटेनर वन बाय वन एंड चेक वॉट शेप डिड द लिक्विड्स एक्वायर. देन पोर इन टू डिफरेंट कंटेनर्स और उनको अलग अलग कंटेनर में डालिए और देखिए किस तरह की शेप ली है लिक्विड ने. उसने फिर क्या करा, कंटेनर की ही शेप ले ली. डज द अमाउंट ऑफ वाटर चेंज देन व्हाट इज पोर्ड फ्रॉम वन कंटेनर टू अनदर. क्या अमाउंट बदल गया वाटर का, मात्रा बदल गई पानी की जब हमने एक कंटेनर से दूसरे कंटेनर में डाली. इसकी क्वांटिटी तो नहीं बदलेगी लेकिन क्या हो जाएगी, इसकी शेप चेंज हो जाएगी. द पार्टिकल्स ऑफ लिक्विड आर सम वॉट लूजली बाउंडेड टू ईच अदर एंड कैन मूव मोर फ्रीली देन द पार्टिकल इन अ सॉलिड. आपको बताया था सॉलिड में क्या होते हैं, एक जगह चिपके होते हैं लेकिन लिक्विड में क्या होते हैं, फ्रीली होते हैं, लूज होते हैं, एक दूसरे से अलग रहते हैं. सॉलिड के पार्टिकल के अकॉर्डिंग लिक्विड के पार्टिकल क्या होते हैं, एक दूसरे से थोड़े अलग अलग रहते हैं. ड्यू टू द लिक्विड्स कैन फ्लो फ्रॉम हाई लेवल टू लो लेवल. इसलिए लिक्विड बह सकता है हाई लेवल से लो लेवल तक. द पार्टिकल्स ऑफ लिक्विड्स हैव मोर स्पेस बिटवीन दैम एज कम्पेयर टू सॉलिड्स. जो पार्टिकल्स होते हैं लिक्विड के उनमें ज्यादा जगह होती है सॉलिड के कंपेरिजन के अकॉर्डिंग. दिस इज वाई द सॉलिड्स लाइक सॉल्ट एंड शुगर वेन एडेड अप टू सर्टेन लिमिट इन टू दैम डिसअपियर. इसी वजह से जो सॉलिड होता है जैसे नमक है, चीनी है, जब हम उसको एड करते हैं तो क्या हो जाते हैं, एक दूसरे में डिसअपियर हो जाते हैं, गायब हो जाते हैं कुछ लिमिट तक, होता है या नहीं. नाउ वी विल डू द एक्टिविटी टू प्रूव दिस ऑल्सो. लेट्स परफॉर्म एन एक्टिविटी टू शो दैट पार्टिकल्स ऑफ लिक्विड्स हैव अ स्पेस बिटवीन देम. ये शो करने के लिए भी हम एक एक्टिविटी करेंगे कि लिक्विड्स के पार्टिकल के बीच में स्पेस होता है. To show that particles of liquid has space between them,
टेक वाटर इन अ बीकर, पानी लीजिए एक बीकर में एंड पुट सम शुगर इन इट, उसमें शुगर डाल लीजिए. यू विल ऑब्जर्व दैट द शुगर पार्टिकल्स स्प्रेड थ्रू द वाटर. क्या वो अलग अलग हो जाते हैं? जैसे हम चीनी पानी में डालते हैं वो अलग अलग हो जाते हैं. आफ्टर सम टाइम शुगर डिसअपीयर इन द वाटर, और कुछ देर बाद क्या हो जाती है? गायब हो जाती है चीनी. इफ वी कंपेयर द वॉल्यूम ऑफ द वाटर एंड द फाइनल सॉल्यूशन, द वॉल्यूम ऑफ द सॉल्यूशन रिमेन ऑलमोस्ट द सेम एज द वॉल्यूम ऑफ द वाटर. तो जो वॉल्यूम था वाटर का वो सेम रहा, चाहे हम उसमें पार्टिकल डालें तभी वो सेम रहा. इट शोज दैट शुगर डज नॉट टेक अप एनी एक्स्ट्रा स्पेस. इससे क्या हमें प्रूव हुआ? कि एक्स्ट्रा स्पेस नहीं ली चीनी ने. इट्स पार्टिकल फिल अप द एम्प्टी स्पेसेस बिटवीन द पार्टिकल्स ऑफ वाटर. इसने जो एम्प्टी स्पेस थी, खाली जगह थी लिक्विड्स के बीच में, उसको भर दिया चीनी ने. ओके. सम सॉलिड लाइक शुगर एंड साल्ट आर सॉल्युबल इन वाटर. कुछ सॉलिड क्या होते हैं, जैसे चीनी है, नमक है, वो सॉल्युबल है, घुलनशील है, पानी में घुल जाती है. द सॉलिड दैट डिसॉल्व इन वाटर इज कॉल्ड सॉल्यूट. जो सॉलिड होता है जो पानी में घुल जाता है उसे क्या कहते हैं? सॉल्यूट कहते हैं, जैसे शुगर साल्ट. एंड द लिक्विड इन विच सॉलिड गेट्स डिसॉल्व इज कॉल्ड सॉल्वेंट. अ लिक्विड जिसमें सॉलिड डिसॉल्व हो जाता है उसे हम सॉल्वेंट बोलते हैं. जैसे वाटर वाटर में हो जाता है ना डिसॉल्व. द डिसॉल्व सॉलिड इन लिक्विड फॉर्म द सॉल्यूशन. और जो डिसॉल्व सॉलिड है, सॉलिड घुल गया पानी में, तो उस लिक्विड को हम बोलते हैं सॉल्यूशन. देखो सॉल्यूट, सॉलिड को सॉल्यूट बोलेंगे, और जो घुल गया सॉल्यूट तो उसे सॉल्वेंट, और फिर मिलकर दोनों क्या बने? सॉल्यूशन. द सब्सटेंस दैट गेट्स डिसॉल्व इन लिक्विड, वो सब्सटेंस जो लिक्विड में घुल जाता है, एग्जाम्पल डिसअपीयर व्हेन मिक्स्ड, जब गायब हो जाता है जब हम उन्हें मिक्स करते हैं, आर कॉल्ड सॉल्यूबल इन दैट लिक्विड. तो उसे क्या कहेंगे? सॉल्यूबल, जो उस लिक्विड में सॉल्यूबल हो, मतलब घुल गया. फॉर एग्जाम्पल साल्ट एंड शुगर आर सॉल्यूबल इन वाटर. जैसे चीनी और नमक घुल जाते हैं पानी में. द सब्सटेंस दैट डज नॉट डिसॉल्व इन लिक्विड आर कॉल्ड इनसॉल्यूबल इन दैट लिक्विड. और जो सब्सटेंस या सॉलिड घुलते नहीं है, पानी में नहीं घुलते या लिक्विड में नहीं घुलते हैं, उसे हम बोलते हैं इनसॉल्यूबल. और जो घुल जाते हैं उन्हें सॉल्यूबल बोलते हैं, और जो नहीं घुलते हैं उन्हें इनसॉल्यूबल. जैसे साल्ट एंड शुगर आर इनसॉल्यूबल्स इन सॉलिड. अगर नमक और चीनी को सॉलिड में डालें तो वो घुलेगा नहीं. ओके, दैट्स फॉर ऑल टुडे. अंडरस्टैंड ईच एंड एवरीथिंग. इफ यू हैव एनी डाउट देन यू कैन क्लियर इट. थैंक यू, टेक केयर, हैव अ नाइस डे.